Hello kids, welcome back. I am Vandana and we are learning Computer of Class 8 by Brain Root series. And here is your book, Cyber Creators. Today we are going to start with chapter number 4 and the name is Exploring Web Programming with PHP. So we are going to learn about web programming here. So in this chapter we are going to learn what is PHP, what are the advantages of PHP, installing text editor and web server, starting Notepad++, creating and running a PHP script, PHP keywords, PHP identifiers, variables, operators in PHP, commenting on PHP code, decision making, and get and post method. So let's start the chapter with, before we begin here, you have to draw and color the logo of PHP in the space given below. So what you have to do, you have to draw and color the logo of PHP. So today we use various websites which accept data like name, address, etc. from us to return the result accordingly. तो आजकल हम बहुत सारी ऐसे websites को use करते हैं जो क्या करता है, name लेता है या फिर address लेता है या फिर दूसरी details हमसे लेता है और उसके according ही data को हमें rearrange करके देता है. Do you know how these websites accept data? आपको पता है कि ये जो website है data को कैसे accept करती हैं या फिर हमें result कैसे return करती हैं? This is possible due to the use of scripting language. ये किसकी वजह से possible है? ये scripting language की वजह से possible है. There are various scripting languages. बहुत सारे scripting languages हैं, जैसे JavaScript है हो गया, Active Server Page हो गया, ASP.NET हो गया या फिर PHP. तो PHP भी क्या है? एक scripting language है. तो चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में detail में. So what is PHP? PHP is Hypertext Preprocessor. Is a server side scripting language. It's very popular and powerful language to develop dynamic web pages. तो ये जो है web pages बनाने के काम आता है और ये जो freely available है, हम इसे freely use कर सकते हैं. इसमें HTML codes, HTML pages आपको मिलेंगे. PHP Hypertext Preprocessor is a programming language that allows web developers to create dynamic content. ये जो web developers हैं, इससे अच्छे-अच्छे dynamic contents को create कर सकते हैं. That interact with various database, जो अलग-अलग database के साथ काम करता है, interact करता है. ये जो basically use किया जाता है for developing web-based software application. So web-based software application अगर आपको develop करना है, तो PHP आपको आना चाहिए. So, चलिए पढ़ते हैं क्या क्या advantages हैं इसके. So, इसके advantages है ये, क्योंकि ये एक programming language है, ये allow करता है web developers को dynamic content को create करने में. तो, इसका सबसे बड़ा advantage ये है. ये जो है use किया जाता है for developing web-based software application. So, web-based software application हम इससे develop कर सकते हैं. ये इसका जो दूसरा advantage है वो ये है कि ये बहुत ही easy है learn करने में. ये मशीन इंडिपेंडेंट है, जिसका मतलब कि जो प्रोग्राम है, जो भी लिखा जाता है पीएचपी में, कैन रन ऑन एनी ऑपरेटिंग सिस्टम, ये किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में चल सकता है. ये फ्री है, इजीली अवेलेबल है. इसमें बहुत सारे पॉपुलर डेटाबेस है, जैसे MySQL है, PostgreSQL है, Oracle, Sysbase है, इन्फॉर्मिक्स है, माइक्रोसॉफ्ट SQL सर्वर, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी. It is a server-side scripting language. ये server-side scripting language है. The safety features of the web server is applicable to app developed by PHP. So जो safety feature है web server का, वो जो है PHP ने ही develop किया है. Now how can we install text editor and web server? कैसे हम इसे install कर सकते हैं? So in this chapter we are going to use our text editor Notepad++. हम इस chapter में Notepad++ को use करेंगे. ऐसा सोर्स कोड में ये क्या करता है, प्रोवाइड करता है सपोर्ट अलग अलग स्क्रिप्ट्स के लिए, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए. यू कैन डाउनलोड द Notepad++ ऐप बाय स्कैनिंग एंड क्लिकिंग ऑन द लिंक गिवन बिलो. सो यहाँ पे एक लिंक दिया गया है, इसके थ्रू आप Notepad++ को डाउनलोड कर सकते हैं. हियर यू कैन सी देयर आर वेरियस वर्जन्स. द प्रोग्राम्स रिटन इन PHP आर इंटरप्रेटेड बाय अ वेब सर्वर. जो भी प्रोग्राम हम यहाँ पे लिखते हैं वो वेब सर्वर जो है उसे इंटरप्रेट करता है. सो वी नीड टू इंस्टॉल अ वेब सर्वर बिफोर एग्जीक्यूटिंग अ PHP प्रोग्राम. सो PHP चलाने से पहले हमारे पास एक वेब सर्वर होना चाहिए.
ये जो वेब सर्वर है ये एक प्रोग्राम है जो क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है स्क्रिप्ट को और हमें दिखाता है आउटपुट वेब ब्राउजर में। तो मीन्स जो हम वेबसाइट वगैरह चलाते हैं तो वो इस बेसिस पे चलता है, तो जो भी हम करेंगे वो सब कुछ हमें वेब ब्राउजर में दिखाई देगा। देर आर वेरियस वेब सर्वर्स दैट अलाउज द इंटरप्रेट द पीएचपी प्रोग्राम। बहुत सारे वेब ब्राउजर हैं जिसमें हम इसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं, और उनमें से कुछ हैं अपाचे एचटीटीपी सर्वर, वैम सर्वर, NGINX सर्वर। नाउ यू कैन इंस्टॉल एनी ऑफ दीज, इनमें से कोई भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। XAMPP इज वन ऑफ द मोस्ट कॉमनली यूज एप्लीकेशन पैकेज। ये सबसे ज़्यादा यूज किए जाने वाला एप्लीकेशन पैकेज है जिसमें आपको वेब सर्वर में मिलेगा एंड रिक्वायर्स लाइब्रेरी टू रन PHP स्क्रिप्ट, और आप यहाँ पे PHP स्क्रिप्ट को रन भी कर सकते हैं, आपको उसमें उससे रिलेटेड लाइब्रेरीज भी मिलेंगी। इट इज़ अ क्रॉस प्लेटफॉर्म एनवायरनमेंट। ये क्रॉस प्लेटफॉर्म एनवायरनमेंट है जहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं PHP स्क्रिप्ट को। आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं बाय स्कैनिंग द फॉलोइंग लिंक। इस लिंक पे जाके आप इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। Now after installing XAMPP, start the Apache HTTP server। हमें HTTP server को start करना है। अब आप execute कर सकते हैं PHP script को यहाँ पे। Now starting Notepad++। Notepad++ में कैसे काम करना है, To start Notepad++ कुछ steps हमें follow करना है। पहले हमें start button पे जाना है, फिर हमें क्या करना है, scroll down करना है Notepad++ पे। अब नोटपैड विंडो आपके सामने आ जाएगी, आप देख सकते हो ये आपके नोटपैड का विंडो है। यहाँ पे मेन्यू बार है जहाँ पे आपको सारे बहुत सारे टैब्स दिख रहे हैं, फाइल टैब है यहाँ पे, फिर है टाइटल बार, यहाँ पे टाइटल दिख रहा है कौन से आप प्रोग्राम में वर्क कर रहे हैं। फिर आता है आपका टूल बार, दीज आर द टूल्स जो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर है कोड एडिटर विंडो, ये आपका कोड एडिटर विंडो जहाँ पे हम कोड्स को टाइप करेंगे। एंड नेक्स्ट कम्स द स्टेटस बार, यहाँ पे हमें अब स्टेटस दिखता है, हमने कितना कंटेंट टाइप कर लिया है, वर्ड्स लाइंस और कॉलम्स, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे देख सकते हैं। नाउ यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स दिए गए हैं नोटपैड प्लस प्लस विंडो के। पहला आता टाइटल बार जो कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे नाम डिस्प्ले होता है आपके करंट विंडो का। फिर है मेन्यू बार जिसमें ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ये सारे टैब्स मिलेंगे जिसमें आप जो है फाइल एडिट सर्च व्यू एनकोडिंग लैंग्वेज सेटिंग टूल मैक्रो रन प्लगइन विंडो ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। ये जो मेन्यूज है ये हेल्प करते हैं हमें क्रिएट करने में, एडिट करने में, फॉर्मेट करने में, सेव करने में और डिबग करने में कोड्स को। फिर आता है टूल बार जिसमें अलग अलग टूल्स हैं जिसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और फॉर्मेट कर सकते हैं, ऊपर से सेव कर सकते हैं अपने कोड्स को। फिर आता फाइल टैब जिसमें आपको जो है बहुत सारे फाइल्स मिलते हैं, ये जितने भी फाइल्स हैं इन्हें यूज़ किया जा सकता है अलग अलग चीज़ों के लिए। ये जितने भी टैब्स हैं दीज लेट यू स्विफ्टली स्विच बिटवीन मल्टीपल फाइल्स, ये अलग अलग फाइल्स के बीच में स्विच करने में आपको हेल्प करते हैं। फिर आता है कोड एडिटर विंडो, ये जो विंडो है इसे यूज़ किया जाता है राइट लिखने के लिए और एडिट करने के लिए कोड। फिर आता है स्टेटस बार, ये डिस्प्ले करता है स्टेटस जो भी कोड है या जो कैरेक्टर जैसे कि कैरेक्टर लाइन कॉलम ये इन सब चीज़ों को जो है डिस्प्ले करता है। अब चलिए पढ़ते हैं कैसे हमें क्रिएट करना है और रन करना है PHP स्क्रिप्ट को। सो बिफोर राइटिंग द फर्स्ट PHP स्क्रिप्ट यू नीड टू नो हाउ टू ऐड अ PHP स्क्रिप्ट इनटू द HTML डॉक्यूमेंट। तो पहले लिखने से पहले हम क्या सीखेंगे, हम ये सीखेंगे कि कैसे हम इस स्क्रिप्ट को जो है HTML डॉक्यूमेंट में ऐड करना है, कैसे हम इसमें ऐड कर सकते हैं। अब PHP स्क्रिप्ट इज एडेड टू द HTML डॉक्यूमेंट, ये जो PHP स्क्रिप्ट है HTML डॉक्यूमेंट में से ऐड कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ PHP स्टार्ट टैग। सो ये PHP स्टार्ट टैग है, इसे यूज करना है। एंड एंड टैग, ये है हमारा एंड टैग, इसे यूज करना है। ये जो सिंटेक्स है, द सिंटेक्स इज एज फॉलोज, सिंटेक्स क्या है इसका, दिस इज द ओपनिंग टैग फॉर PHP, देन दिस इज द कोड एंड दिस इज द क्लोजिंग टैग। After adding the PHP script, आपको PHP script को add करने के बाद you have to save the file with .php extension. तो जब हमने file अपनी बना ली .php extension के साथ उसे save कर देना है। Now let's write the first PHP script. तो चलिए लिखते हैं पहली script अपनी। The echo statement is used in the PHP script. Echo statement को use किया जाता है PHP script में display करने के लिए output को web page पे। इसे यूज़ किया जा सकता है विथ और विदाउट पैराथीसिस, पैराथीसिस के साथ या बिना पैराथीसिस के भी यूज़ कर सकते हैं, दिस इज पैराथीसिस।
लेट्स राइट द PHP स्क्रिप्ट टू डिस्प्ले हेलो वर्ल्ड. तो चलिए हेलो वर्ल्ड हम लिखना सीखेंगे. एंड परफॉर्म द फॉलोइंग स्टेप्स टू क्रिएट द स्क्रिप्ट. तो ये हमें स्टेप्स फॉलो करने हैं. तो हमें ओपन करना है नोटपैड को और हमें HTML ओपनिंग टैग, फिर हेडिंग लिखनी है, फिर टाइटल लिखना हेलो वर्ल्ड, टाइटल का ओपनिंग टैग, फिर टाइटल की क्लोजिंग टैग कर देंगे, फिर हेडिंग को क्लोज कर देंगे. अब बॉडी पे हमें PHP लिखना है, PHP ओपनिंग टैग, फिर इको हेलो वर्ल्ड लिखा है, फिर हमने क्लोजिंग टैग लगाया, बॉडी को क्लोज कर दिया, HTML को क्लोज कर दिया. नाउ सेव द फाइल विद द फर्स्ट PHP नेम. अब हमें जो भी हमने फाइल बनाई है उसे सेव करना है. तो सेव करने के लिए हमने क्या किया, first.php किस नाम से हमने इसे सेव कर दिया. हियर वी हैव सेव्ड इट अंडर द C colon के नीचे हम इसे सेव कर दिया इस नाम से, इस फोल्डर में. अब कैसे इसे रन करना है. रन करने के लिए हम क्या करेंगे, अपना वेब ब्राउजर पे जाएंगे, वहाँ पे जाके हम इस URL को टाइप करेंगे जो यहाँ पे हमें दिख रहा है, और आपको ये रिजल्ट दिखेगा जो आपके स्क्रीन पे, हेलो वर्ल्ड. द इको स्टेटमेंट विल डिस्प्ले द हेलो वर्ल्ड. ये जो इको स्टेटमेंट है ये हेलो वर्ल्ड को डिस्प्ले करेगा वेब पेज पे. नोट दैट एवरी PHP स्टेटमेंट शुड बी टर्मिनेटेड विथ आ सेमीकोलन. सो हमें इस बात का ध्यान देना है कि जितने भी PHP स्टेटमेंट्स है उसे सेमीकोलन के साथ ही टर्मिनेट करें. एनश्योर दैट द अपाचे HTTP सर्वर शुड बी रनिंग बिफोर एग्जीक्यूटिंग. ये जो सर्वर है ये एग्जीक्यूट करने से पहले रन करना चाहिए. इफ़ यू एग्जामिन द HTML आउटपुट ऑन द अबव एग्जाम्पल, अगर आप HTML आउटपुट को एग्जामिन करते हैं इस दिए गए आउटपुट में, तो आप नोटिस करेंगे कि जो PHP कोड है इज नॉट प्रेजेंट इन द फाइल सेंड फ्रॉम द सर्वर टू यू. इसमें आप देख सकते हैं कि जो PHP कोड है वो प्रेजेंट नहीं है, जो भी फाइल मिली है आपको सर्वर से टू योर वेब ब्राउजर. All the PHP present in the web page is processed. जितने भी PHP हैं वो सब कुछ present हैं web page में. Is processed and striped from the page. इन्हें process किया जा रहा है, stripe किया जा रहा है पेज से. The only thing returns to the client from the web page, web server is a pure HTML output. जो हमें मिलता है, जो हमारे जो client है उन्हें क्या मिलता है, उन्हें सिर्फ और सिर्फ प्योर HTML आउटपुट मिलता है. मीन्स बाकी चीज़ें आपको इसमें शो नहीं होती. अब PHP के कुछ कीवर्ड्स भी हैं. PHP प्रोवाइड्स अ सेट ऑफ कीवर्ड्स दैट आर रिजर्व वर्ड्स. ये कुछ कीवर्ड्स हैं जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं. दे कैन नॉट बी यूज एज वेरिएबल नेम. इन्हें वेरिएबल नेम के फॉर्म में हम यूज़ नहीं कर सकते. क्लास नेम और मेंशन नेम. सम ऑफ द कीवर्ड्स आर गिवन हियर, जैसे एब्स्ट्रैक्ट, क्लास, इको, एंड स्विच, फोर आर्क. सो इस तरीके के ये सारे वेरिएबल नेम्स दिए गए हैं, आप इन्हें लर्न कर सकते हैं. फिर आते हैं PHP आइडेंटिफायर्स. आइडेंटिफायर्स आर यूज टू नेम द डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ द प्रोग्राम. इसे यूज़ किया जाता है अलग अलग कॉम्पोनेंट्स को नेम करने के लिए किसी भी प्रोग्राम के, जैसे कि वेरिएबल हो गया, मेथड हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया. द रूल्स फॉर नेमिंग आइडेंटिफायर्स आर एज फॉलो. कुछ रूल्स हैं इनको, इनके लिए. द नेम शुड कंसिस्ट ऑफ ओनली अल्फाबेट. नेम सिर्फ अल्फाबेट से स्टार्ट होना चाहिए, चाहे वो अपर केस हो चाहे लोअर केस, दोनों ही होने चाहिए. डिजिट्स होने चाहिए, अंडरस्कोर का साइन होना चाहिए. पहला जो कैरेक्टर है वो एक अल्फाबेट होना चाहिए या फिर अंडरस्कोर होना चाहिए. रिमेंबर एंड ओनली अ वेरिएबल नेम मस्ट स्टार्ट विद अ डॉलर साइन. सिर्फ जो वेरिएबल नेम है वही डॉलर साइन के साथ स्टार्ट होता है. द नेम शुड नॉट बी अ कीवर्ड. नेम जो है कोई कीवर्ड नहीं होना चाहिए. सिंस PHP इज केस सेंसिटिव. ये भी केस सेंसिटिव है, तो जो अपर केस है लोअर केस है उन्हें अलग अलग कंसिडर किया जाता है, सेम नहीं कंसिडर किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल कोड और कोड या फिर कोड, ये तीन अलग अलग चीज़ें हैं PHP में. एन आइडेंटिफायर कैन बी ऑफ एनी लेंथ. आइडेंटिफायर किसी भी लेंथ का हो सकता है, जैसे कि डॉलर नेम एरिया वन अंडरस्कोर मार्क्स दिस अंडरस्कोर इज अंडरस्कोर ए अंडरस्कोर लॉन्ग अंडरस्कोर आइडेंटिफायर. तो ये क्या हो सकते हैं, किसी भी लेंथ के हो सकते हैं. नेक्स्ट कम्स वेरिएबल्स. सो चिल्ड्रन ऑफ वेरिएबल इज अ मेमोरी लोकेशन दैट इज यूज टू स्टोर अ वैल्यू. ये क्या है, एक मेमोरी लोकेशन है जिसे यूज किया जाता है वैल्यूज को स्टोर करने के लिए. व्हेन अ वेरिएबल इज क्रिएटेड, जब एक वेरिएबल क्रिएट किया जाता है कुछ स्पेस जो है दिया जाता है इन द मेमोरी फॉर इट, मेमोरी में इसके लिए. ये जो मेमोरी स्पेस है ये जो है कोई नाम हो सकता है दैट वी गिव टू अ आइडेंटिफायर, जो हम किसी आइडेंटिफायर को देते हैं.
A variable name must start with dollar. Variable name हमेशा dollar sign के साथ start होता है. For example, आप देख सकते हो opening PHP, then dollar name Ruhi, dollar address XYZ colony, dollar class है 8, dollar section है A, and then PHP close. यहाँ पे Ruhi, XYZ colony, 8 and A are the values assigned to the variable name. ये जो है value दी गई है इन variable name को, address को, class को, section को. And the equal to sign, equal to operator is used to assign a value to the variable. ये जो equal to है इसे use किया गया है value को assign करने के लिए. Let's create a web page to show how to use a variable and type the following code in notepad. तो यहाँ पे कुछ codes है उसे use करेंगे हम type करने के लिए. तो पहले हमने HTML type किया, फिर HTML open, heading open, title open, use variable, title close, heading close, body open. Now PHP open, now name लिखने के लिए हमने dollar Riya लिखा, then echo welcome, then dollar name, then PHP close, body close and HTML close. तो ये सारा जो command यहाँ पे लिखा गया है ये हमें कहाँ लिखना है, अपने notepad में लिखना है. Note that the comma is used to append the value, variable value with the text welcome. आप देख सकते हैं यहाँ पे comma को use किया गया है किस चीज़ के लिए, वेरिएबल वैल्यू के लिए जिसमें वैल्यू क्या है, वेलकम. नाउ सेव द फाइल यूजिंग वेरिएबल डॉट पी एच पी नेम. वेरिएबल डॉट पी एच पी नेम के साथ हमने इसे सेव कर दिया. नाउ एग्जीक्यूट द स्क्रिप्ट एज शोन. हमें अब जो है स्क्रिप्ट को जैसे ही एग्जीक्यूट किया तो हमने देखा क्या लिखा है, वेलकम रिया. नाउ ऑपरेटर्स इन पी एच पी. अब कौन कौन से ऑपरेटर्स है पी एच पी में. So operators are special simple in PHP that are used to perform arithmetic and logical communication. So जो है जो operators हैं उन्हें use किया जाता है, ये special तरीके के symbols हैं जिन्हें use किया जाता है arithmetic और logical computation को perform करने के लिए. जो value यहाँ पे use की जाती हैं उन्हें हम operands कहते हैं. The combination of operator and operands is called expression. ऑपरेटर और ऑपरेंड्स के जो कॉम्बिनेशन है उसे हम एक्सप्रेशन कहते हैं. दीज आर द वैल्यूज वेरियस टाइप ऑफ ऑपरेटर्स. देर ये बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं विच आर एस फॉलोज. तो चलिए पढ़ते हैं ऑपरेटर्स के बारे में. तो पहला आता है आपका ऑटोमेटिक ऑपरेटर जो आप देख सकते हो प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड एंड परसेंटेज साइन है. सो ये है डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटर्स और इनके पर्पजेज यहाँ पे लिखे हुए हैं. Now let's create the PHP script. चलिए PHP script को create करते हैं arithmetic operators को use करके. तो हमने HTML open किया, head open किया, title open किया, arithmetic operators का heading है. Now title close कर दिया, heading close हो गई, body open करके PHP open किया. Dollar A जो है 10 है, dollar B जो है 5 है. Now हमने क्या किया, echo में लिख दिया sum of the two numbers. A और B का sum हमें निकालना है. The product of two numbers, product निकालना है. And the difference of the two number, दोनों के बीच में जो difference है वो निकालना है. Now PHP close हो गया, body close हो गया और HTML close हो गया. So this is the command that we are going to write in our notepad. Now note that br tag is used to print the text in next line. आप देख सकते हो कि br tag को use किया गया है next line में text को print करने के लिए. We get the following output by executing the preceding script. हमें ये जो है आउटपुट मिलेगा जब हम वो कमांड वहाँ पे टाइप करेंगे. सो आप देख सकते हो सम दोनों नंबर का, प्रोडक्ट दोनों नंबर का और डिफरेंस दोनों ही नंबर्स के आपके सामने हैं. नेक्स्ट आता है रिलेशनल ऑपरेटर्स. ये जो ऑपरेटर्स हैं ये हेल्प करते हैं कंपेयर करने में क्वांटिटीज को और ये रिटर्न करते हैं एक बूलियन वैल्यू को जैसे कि ट्रू या फिर फॉल्स. नाउ रिलेशनल ऑपरेटर्स आर ग्रेटर देन, स्मॉलर देन, नाउ less than or equal to sign, not equal to sign, greater than or equal to sign. So now let's create the PHP script. अब relational operators के through हम ये script कर रहे हैं. तो HTML open किया, heading open किया, title लिखने के बाद हमने title close कर दिया, heading close कर दी, body open करके PHP open किया. अब हमने values assign कर दी, $A is equal to 10, $B is equal to 5. अब हम क्या करें, ग्रेटर देन बताना है, लेसर देन बताना है, इक्वल टू बताना है, नॉट इक्वल टू बताना है, एंड देन पीएचपी क्लोज, बॉडी क्लोज एंड एचटीएमएल क्लोज. नाउ दिस इज द रिजल्ट दैट वी आर गोइंग टू गेट एंड बुलियन इज हियर वेदर द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स. तो आप देख सकते हो सबके आंसर आपको ट्रू फॉल्स में मिल रहे हैं. नेक्स्ट आता है लॉजिकल ऑपरेटर्स.
An expression that combines two or more expressions is termed as logical operator. So, ये एक expression है जो क्या करता है, दो से ज्यादा expressions को combine करता है. For combining these expressions, इन expressions को combine करने के लिए हम क्या करते हैं, logical operator को use करते हैं. ये जो operator हैं, ये return करते हैं values को true या फिर false form में. The operands may be constant, variable and expression. ये जो operands हैं, वो variable हो सकते हैं, constants हो सकते हैं या फिर expressions हो सकते हैं. PHP has three logical operators. इसमें तीन logical operators हैं and आप देख सकते हो and का sign और या फिर not. Now here we are again creating this PHP script. Use some of the logical operator use करके, तो आप देख सकते हो this is the command that we are going to type, logical operator. Now values assign कर दिया हमने, अब हमने operators को यहाँ पे लिख दिया. This is what we are going to type in our notepad and this is the result that we are going to get. So result आपके सामने है, जिसमें false और true is the answer. Next is commenting on PHP code. A comment is a portion of the program that exists only for the human reader. ये comment क्या है, एक portion है program का जो सिर्फ human readers के लिए होता है and stripped out before displaying the program result. और इसे strip out किया जाता है program result को display करने से पहले. There are two commenting formats in PHP. PHP में दो तरीके के commenting formats हैं. पहला है single line comment. These are generally used for short explanation. ये जो use किए जाते हैं short explanation के लिए, notes के लिए, जो कि local quotes में होते हैं. And here are some examples of single line comment. तो यहाँ पे आप देख सकते हो comment, ये single line comment है. This is a comment. And this is a second line of the comment. This is a comment two. Each style comment only. Print an example with single line comment. Next comes multiple line comments. So आप देख सकते हो जितने comments हैं सारे single line में हैं. Multiple line comments में means these are generally used to provide pseudo code, algorithm and more detailed explanation where necessary. ये क्या करते हैं, ज़्यादा detail में information देते हैं. The multi-line style of commenting is the same as in C. ये जो style है ये same है जैसे C में होता है. Here are the examples of multi-line comments. तो कुछ examples हैं, this is a comment with multi-line, author Preeti Rajput, purpose, subject, all these things are, you can see multiple lines are given here. Next comes decision making. The if, else and switch statements are used to take decision based on different condition. अलग अलग condition के basis पे ये जो कमांड्स हम इनसे यूज़ करते हैं, इफ स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं, एल्स इफ एल्स को यूज़ करते हैं. सो यू कैन यूज़ कंडीशनल स्टेटमेंट्स इन योर कोड टू मेक योर डिसीजन. आप अपने डिसीजन को लेने के लिए आप क्या कर सकते हो, कंडीशनल स्टेटमेंट्स को यूज़ कर सकते हो. पीएचपी सपोर्ट द फॉलोइंग थ्री डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट्स. पीएचपी इन डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट्स को सपोर्ट करता है. पहला आता है इफ एल्स स्टेटमेंट. यू कैन यूज़ दिस स्टेटमेंट इफ यू वॉन्ट टू एग्जीक्यूट अ सेट ऑफ रिकॉर्ड्स quotes when the condition is true and another if the condition is not true. So if condition हम लगाएंगे, अगर condition true है, नहीं तो हमें क्या करना है, else वाले statement को लगाना है. Else if statement ये use किया जाता है with the if else statement to execute a set of code if one of the several condition is true. कि भले जितने भी conditions है उसमें से कोई भी एक true है तब हम ये लगाते हैं. फिर आता है स्विच स्टेटमेंट. ये जो यूज़ किया जाता है इफ़ यू वांट टू सेलेक्ट वन और मेनी ब्लॉक्स ऑफ कोड टू बी एग्जीक्यूटेड. जब हम एक साथ कई सारे ब्लॉक्स ऑफ कोड जो है एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, स्विच स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं. द स्विच स्टेटमेंट इज़ यूज टू अवॉइड लॉन्ग ब्लॉक्स. ये लॉन्ग ब्लॉक्स को अवॉइड करने के लिए यूज़ किया जाता है. ऑफ इफ एल्स कोड. नाउ लेट्स लर्न अबाउट द इफ एल्स स्टेटमेंट. सो इफ यू वॉन्ट टू एग्जीक्यूट सम कोड if the condition is true and another code for the condition is false. तो पहला हमने जो लगाया है if अगर condition true होती है और दूसरा if लगाया है अगर condition जो है false होती है तो हम else वाले statement को use करेंगे. तो this is the syntax that we are going to type here in our notepad and we have typed if and else. If the number 76 is even then we have to write yes, otherwise else, if it is odd, we have to write false.
सो आप देखो 76 इज इवन नंबर, तो इफ वाली कंडीशन यहाँ पे फुलफिल हो रही है, सो हमने लिख दिया, यहाँ पे लिखा हुआ रहा है इट इज एन इवन नंबर. अब बारी आती है एल्स इफ स्टेटमेंट की. इफ यू वॉन्ट टू एग्जीक्यूट सम कोड इफ वन ऑफ द सेवरल कंडीशन आर ट्रू, बहुत सारे में से एक कंडीशन ट्रू है, सो यूज द इफ एल्स इफ स्टेटमेंट. तो हम एल्स इफ स्टेटमेंट को यूज करते हैं. सो दिस इज द सिंटेक्स, दीज आर द कोड्स दैट वी आर गोइंग टू टाइप. हमने यहाँ पे क्या दिया, ए की वैल्यू 45, बी की वैल्यू 76, सी की वैल्यू 45 दी है. तो अब हमने इफ की कंडीशन लगाई है कि इक्विलैटरल ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, इफ है. स्केलेंट बनेगा नहीं बनेगा तो एल्स इफ है, और एल्स लगाया हमने आइसोसेलेस ट्रायंगल. सो हमें इन्हें देख के बताना है कि कौन सा ट्रायंगल बनेगा. सो दिस इज द रिजल्ट दैट वी गेट. सो इन सब वैल्यूज को डालने के बाद एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बनेगा. नेक्स्ट आता है द स्विच स्टेटमेंट. स्विच स्टेटमेंट इफ यू वॉन्ट टू सेलेक्ट वन ऑफ द मेनी ब्लॉक्स ऑफ द कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, तो जितने भी ब्लॉक्स हैं उनमें से जो भी आप कोड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, यूज द स्विच कमांड. स्विच कमांड को हमें यूज करना है. स्विच कमांड इज यूज टू अवॉइड लॉन्ग ब्लॉक्स. लॉन्ग ब्लॉक्स को अवॉइड करने के लिए यूज किया जाता है ऑफ इफ एल्स कोड. तो स्विच एक्सप्रेशन हमने यूज किया है. केस क्या दिया है हमने यहाँ पे, दिस इज द सिंटेक्स दैट वी हैव यूज हियर. नाउ दीज आर द कमांड्स दैट वी हैव एंटर्ड, स्विच, केस, इको, ब्रेक, एंड दिस इज द रिजल्ट वॉट वी गॉट. नेक्स्ट कम्स गेट एंड पोस्ट मेथड्स. सो चिल्ड्रन देर आर टू वेज टू ब्राउज, क्लाइंट कैन सेंड इंफॉर्मेशन टू द वेब सर्वर. सो दो तरीके हैं जिसमें जिसकी वजह से जो ब्राउजर क्लाइंट है वो इंफॉर्मेशन को सेंड कर सकता है वेब सर्वर को. तो पहला है गेट मेथड और दूसरा है पोस्ट मेथड. सो व्हाट आर दीज, लेट्स लर्न. द वेबसाइट विथ मल्टीपल वेब पेजेस दैट शेयर द यूजर डेटा विथ ईच अदर आर नोन एज डायनेमिक वेबसाइट्स. सो ऐसी वेबसाइट्स जिसमें बहुत सारे वेब पेजेस होते हैं, ये शेयर करते हैं यूजर के डेटा को एक दूसरे से, ऐसे वेबसाइट्स को हम डायनेमिक वेबसाइट्स कहते हैं. ये जो वेबसाइट्स हैं इनमें स्टैटिक डेटा होता है, जैसे कि डेटा इन ईच पेज रिमेन्स अनचेंज, हर पेज में डेटा अनचेंज रहता है, इन्हें हम स्टैटिक वेबसाइट्स कहते हैं. अब आजकल क्या हो रहा है, मोस्ट ऑफ द वेबसाइट्स और वेब एप्स आर डायनेमिक. आजकल के ज़्यादातर जो वेब एप्स हैं, वेब पेजेस हैं, वो डायनेमिक हैं, एंड द यूजर्स डेटा इज शेयर्ड अमंग द डिफरेंट वेब पेजेस. और जो यूजर का डेटा है वो अलग अलग वेब पेजेस के बीच में शेयर होता है. सो द गेट एंड पोस्ट मेथड आर सिग्निफिकेंटली यूज बाय द वेबसाइट. ये दोनों मेथड जो यूज किए जाते हैं वेबसाइट के द्वारा टू शेयर द यूजर्स डेटा, डेटा यूजर के डेटा को शेयर करने के लिए अमंग इट वेब पेजेस. द गेट एंड पोस्ट मेथड्स आर द HTTP रिक्वेस्ट मेथड यूज इन साइड द दिस टैग. इस टैग के अंदर इसे यूज किया जाता है टू सेंड अ फॉर्म डेटा टू द सर्वर. Let's learn about get method. So the get method is used to submit the HTML form data. HTML form data ko submit karne ke liye use kiya jata hai. This data is collected by the predefined dollar get. Yahan pe jo ye jo method hai ise use kiya jata hai dollar get variable ke sath. The information sent from HTML form by using the get method. और जो इन्फॉर्मेशन है वो सेंड की जाती है HTML के द्वारा इस गेट मेथड में, एंड इट इज़ विजिबल टू एवरीवन इन द ब्राउजर्स एड्रेस बार. ये ब्राउजर के एड्रेस बार में सबको विजिबल होता है. हेंस दिस मेथड इज नॉट यूज्ड टू शेयर द सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन. इसलिए ये मेथड जो है सबके साथ मीन्स नहीं यूज़ किया जाता. जब भी कोई सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है जो सबको नहीं बतानी, ऐसी इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए गेट मेथड यूज़ नहीं किया जाता है. फिर आता है पोस्ट मेथड. द पोस्ट मेथड इज ऑल्सो यूज टू सबमिट द HTML फॉर्म. ये भी मेथड जो है HTML फॉर्म को सबमिट करने के लिए यूज किया जाता है, बट द डेटा सबमिटेड बाय दिस मेथड इज कलेक्टेड बाय द प्री डिफाइंड सुपर ग्लोबल वेरिएबल. लेकिन जो कंटेंट है वो प्री डिफाइंड सुपर ग्लोबल वेरिएबल के द्वारा जो है कलेक्ट किया जाता है, एंड दिस डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट इंस्टेड ऑफ डॉलर अंडरस्कोर गेट हम ये यूज करते हैं. इन दिस मेथड द डेटा कलेक्टेड इज नॉट विजिबल टू एनीवन. इस मेथड में क्या होता है, जो भी डेटा है दूसरे लोगों को विजिबल नहीं होता.
Before you start using the post and get method, you should have the clear understanding of creating form. Form को कैसे create करना है ये पहले हमें आना चाहिए, तभी हम इन दोनों methods को apply कर सकते हैं. So let's learn how can we create a form. So this is a syntax of creating form. Let's use a post method with the form tag. Form tag के साथ post method को use करते हैं to create a form where the user can enter the data. जहाँ पे user जो है data को enter कर सकता है. In that syntax given above, ऊपर जो syntax दिया गया है, जो action attribute किया जा रहा है, form tag is used to specify the URL. Form tag को use किया जा रहा है URL को specify करने के लिए जो दिया गया web page है वहाँ पे. That will receive the data from the web page. जो जो है data को receive करेगा web page से by using the post method. और ये क्या करेगा? Post method को use करेगा. तो चलिए let's create two web pages. दो web pages को create करते हैं. एक का नाम है page one और दूसरे का page two. In page one add the label, text box and submit button. तो page one में हम label, text box और submit button को use करेंगे using the given code. इन सब चीज़ों को हम insert करेंगे. तो आप देख सकते हो these are the commands that we have written and this is the result that we get. Next page two हमने insert किया and this is the command and this is the result. अब आप देख सकते हो दोनों results के बीच में enter your name, यहाँ पे रिया लिखा है, submit button आपको मिला है, enter your age आपने age लिख दी और submit button मिल रहा है. और यहाँ पे आप देख सकते हो your name is Ria, you are 11 years old. तो आप देख सकते हो दोनों पेज में क्या difference है. So now children let's revise whatever we have learned here. PHP is a server side scripting language. It's very popular and powerful language to develop dynamic web pages and it's freely available to use. It's embedded in HTML pages. Now the PHP text hypertext preprocessor is a programming language that allows web developers to create dynamic content that interacts with databases, and PHP is basically used for developing web-based software applications. XAMPP is one of the most commonly used application package that is a combination of web server and required libraries to run the PHP script. It's a cross-platform environment where you can execute your PHP script. The echo statement is used in the PHP script to display the output on the web pages. It can be used with the help with or without parentheses. Identifiers are used to name the different components of the program, such as variable, method, objects, etc. Now quickly let's move on to book exercise, which is check yourself. Let's move on to the first question, which is E exercise. Tick the correct option. So children, here the first question is Dash is a combination of web server and required libraries to run a PHP script. It is XAMPP. Now the second one is Dash bar displays the name of the current code window. So it is title bar. Similarly, you have to do the rest of the questions yourself. Now children, let's move on to B exercise, which is fill in the blanks. Here the first one is PHP is a server-side scripting language. Second one, PHP is basically used for developing web-based software applications. Now the rest questions are your homework, do them yourself. Now let's move on to C exercise, which is write true or false for the following statements. So there are three ways to browse client. The browser client can send information in the web server. It's false. There are only two ways. The get and post methods are the HTTP required methods used inside the form tag to send the form data to the server. Yes, this is true. So rest of the questions are your homework, do them yourself. Now children, let's move on to D exercise, which is answer the following questions. Here the first question is what is PHP? So PHP is also known as hypertext preprocessor. It is a server side scripting language that is used to create powerful web pages. So you can add on more details in this like this. Do the rest of the questions yourself after reading the chapter again. With this children, we have completed the chapter. I hope it's clear to you. I'll be waiting for you with a new video. Till then, stay tuned and thanks for watching.